Yeah.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وصحبه المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما وقال سبحانه وتعالى في المقام الآخر واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم صدق الله مولانا العظيم سيدنا وسندنا ومرشدنا في مجتبى بن جعفر بن احمد بن عيدروس العيدروس حفظه الله قادام الله فيه لدني حاضرين اجران السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اولیاء و صالحین کی مناقب اور آپ کی بارگاہوں میں آنے کے متعلق جو احکام اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کے ذریعے سے اس امت میں قائم فرمائے اور جس طرح اولیاء و رسل کو بھی اولیاء و صالحین کی بارگاہوں میں بھیج کر ان کی اولیاء و رسل کی سنت بنا کر اس بات پر اپنی محبت فرمائی کہ اولیاء و صالحین کی نماز مقدسہ ان کی شخصیات کوئی معمولی یا عام اشخاص نہیں ہوتے بلکہ یہ گواہی نہیں ہے لے کر آؤ بولو یہ خود ایسے لوگ ہیں کہ جن کی بارگاہوں سے کتاب پیش کے لیے موسیٰ کلیم اللہ لے کے جلیل القدر رسل کو بھی اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ان سے تحصیل علوم کے لیے بھیجتا یہی علوم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی یہی حکم فرمایا کہ جب اگر دل کی زندگی یا دل کی حیات اگر چاہتے ہیں تو پھر لا ہمیں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ہم ایسوں کی پیروی نہ کریں کہ جن کے دل اللہ کی یاد سے غافل ہیں جو اللہ کے ذکر سے غافل ہیں ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اسی سورہ احزاب میں کہ ایسوں کی صحبت اور مجالست اختیار نہ کرو ایسوں کے پاس نہ بیٹھا کرو کہ جس کا دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل کر دیا گیا ولا تطع من اغفلنا قلبه کہ جس کے دل کو ہم نے غافل کر دیا عن ذکرنا ہمارے ذکر سے ہم نے خود ہی غافل کر رکھا ہے تو قرآن کے معانی کا اور علوم میں سے یہ بھی ایک بات ہوتی ہے کہ جب کوئی مفہوم قرآن کا موجود ہوتا ہے تو عبارت کے مفہوم کے ساتھ ساتھ ایک مفہوم مخالف بھی ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے کسی بات سے روکا اور کہہ دیا کہ لا تطع من اغفلنا قلبه ایسوں کی پیروی مت کرو کہ جس کے دل کو اللہ تعالیٰ نے اپنی یاد سے محروم کر دیا تو پھر اس کا ایک مفہوم مخالف بھی موجود ہوتا ہے یعنی کہ صرف وہی بات منظور نہیں ہوتی ایک اور بات بھی ہوتی ہے کسی کے انکار کے ذریعے سے کسی اور چیز کا اثبات کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو علم الاشارات بھی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تو ایسوں کا تو پیروی نہ کرو کہ جس کے ذکر کو اللہ تعالیٰ نے جس کے دل کو اللہ نے ذکر سے خالی رکھا تو پھر کس کی پیروی کی جائے تو ان کی پیروی کرو کہ جن کے دل اللہ کی یاد سے زندہ پھر یہ زندگی کہ جس کے بارے میں کل بھی ذکر کیا گیا کہ اولیاء و صالحین جہاں پر رہتے ہیں وہ مقامات میں بھی اللہ تعالیٰ یہی تاکید رکھتا ہے کہ وہاں سے اگر مردہ اشیاء بھی پکی ہوئی اشیاء بھی گزر لے کر گزر جائے تو ان میں بھی زندگی آ جاتی ہے جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے خود حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا لیکن جب یہ بات سب بیٹھ جائیں جب اللہ تعالیٰ نے اولیاء و صالحین کے اندر یہ تاثیرات رکھی اللہ تعالیٰ نے یہ تاثیر رکھی کہ پھر ان کے مقامات سے جو گزر جاتے ہیں تو وہاں پر یہ جاتا
समुदाय से भी जो बात वादे है अल्लाह ताला फरमाता है कि ये औलिया ने इस बार यकीन की मजालिस उनकी बारगाहों में आकर बैठने से दिलों की गफलतें दूर होती है और अल्लाह ताला दिलों को जिंदगी अता फरमाता है। तो दिल की अल्लाह ताला ने दो किस्में अर्जा फरमाई कि एक वो दिल कि जो अल्लाह ताला की याद से मामूर रहता है उसको कलबे हिल कहा जाता है, कलबे जिंदा किया जाता है। और वो दिल के जिसके जिसके बारे में अल्लाह ने कहा कि मतलब पता कर भगवान के लिया हमने जिसके दिल को अपने जिक्र से गाफिल कर दिया बेपरवाह कर दिया वो जिसकी निगाहें और याद कर दिल को छोड़कर किसी और तरफ चली जाती है अल्लाह ताला ने साथ ही कुत्ते का जिक्र करवाया।
कि अगर तीन हो गया थे तो चौथा कुत्ता है, उस कुत्ते को अलग बोलो। पांच अगर सवाल से हो तो छठा कुत्ता है, उस कुत्ते को भी याद रखो। अगर सात की तैदाद करते हो तो आठवां कुत्ता भी है, उसको भी तैदाद में शुमार करो। अल्लाह ताला ये बता रहा था कि क्या वजह थी अल्लाह ताला कुत्ते का जिक्र अपने कलाम में। अल्लाह ताला के कलाम को क्या जरूरत है कुत्ते जैसी कमतरीन चीज का अपने कुरान में जिक्र करवाए, और कुरान में उसके जिक्र को बयान करके लोगों को सुबह शाम पढ़ने का और उसी को नमाजों में जारी रखने का क्यों बयान किया अल्लाह ताला। ये क्यों बयान, ये आयात में उसका जिक्र करवाया। चाहता तो किसी और जरिए से भी इसकी खबर दे सकता था, लेकिन कुरान की आयत बयान करके कुरान में उसको आयत का हिस्सा बना के अल्लाह ताला ये बयान करता है कि वो कुत्ता जब औलिया एक हर गार की तरफ जा रहे थे, वो कुत्ता भी उनके पीछे पीछे जा रहा था। अस्हाब एकरार उस कुत्ते को आता हुआ देखकर उसके ऊपर पत्थर मारने लगे कि ताकि वो उनकी उनके पास से चला जाए। तो वो कुत्ता बार बार पत्थर मारने पर भी जाता नहीं था, वो वैसे ही उनके साथ पीछे पीछे जाता रहा। हत्ता कि बहुत कोशिशें की गई कि उस कुत्ते को भगा दिया जाए, उस कुत्ते को हटा दिया जाए, लेकिन उसके बावजूद वो कुत्ता जाता नहीं था। आखिर कुत्ते ने हड्डी के बाद में आया कि कुत्ते ने दुआ के लिए हाथ उठाए कि अल्लाह ताला से दुआ की कि वो अल्लाह ताला उसको जुबान अता करे कि वो अस्हाबे खास से बात कर सके। अल्लाह ताला ने कुत्ते को जुबान दी तो उसने कहा कि मैं कुत्ता जरूर हूँ और हकीकत में मेरी फितरत और मेरी खिलकत में अल्लाह ताला ने ये चीज़ रखी कि मैं भौंकता हूँ, लेकिन मैं और कुत्तों जैसा नहीं हूँ। वो कुत्ता होने में कुत्ता ही हूँ, पैदा कुत्ता ही किया गया, लेकिन मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई, तुम अल्लाह ताला के महबूब बने हो, तुम अल्लाह के औलिया हो, लिहाजा मैं औलियाए इलाही की मोहब्बत में तुम्हारे पीछे आया हूँ, तो तुम मुझे अपनी बारगाहों से दूर मत करो, तुम अपनी दहलीज से उठाकर मुझे दूसरी तरफ न भेज दो, मैं तुम्हारी मोहब्बत में जम कर आया हूँ, लिहाजा अल्लाह ताला ने मुझसे वो फितरत भोंकना भी अल्लाह ने दूर कर दी, जो भोंकने की फितरत में पैदा हुआ था वो भोंकना भी छोड़ दिया, तुम्हारी मोहब्बत में आया हूँ, तुम मुझे अपने बारगाह से दूर न करो। लिहाजा और यह सालिहीन जो अस्हाबे कहफ थे उन्होंने छोड़ दिया, कुत्ता उनकी पैरवी में लग गया। अस्हाबे कहफ उस गार में कहफ में जाकर आराम करके अल्लाह ताला ने नींद उनके ऊपर तारी फरमा दी, और तीन सदियों तक, तीन सदियाँ 300 साल वो गार में सोते रहे, अल्लाह ताला ने नींद तारी करी। कुत्ता अस्हाबे कहफ के उस गार के बाहर पहरा देते हुए वो बैठा हुआ था। अल्लाह ताला बयान फरमाता है कुत्ते के बैठने के अंदाज को जिक्र फरमाते हुए कहता है कि कुत्ता जो उनके पीछे आया था वो तकसर हूँ अलीमान और मोहम्मद रकूल कि वो कुत्ता जो कुल अस्हाबे कहफ वो अस्हाबे कहफ जो अपनी गार में आराम कर रहे थे, तो वो कुत्ता होता कैसा बैठा था, दीवारें ही जो वसी कहते हैं कि वो सामने के अपने दोनों हाथ जमीन पर रखकर अपने पैरों के बल पैरों को मोड़ कर आराम के साथ पहरा देता हुआ गार पर कि औलिया सालिहीन को कोई तकलीफ देने के लिए ना आ जाए। वो इस पहरे में उनके अदब में हाथ और पैर को बिछाए हुए बैठा हुआ था, बेअदबी से भी नहीं बैठा, उसके बैठने का अदब अल्लाह जिक्र फरमा रहा है। कुरान ये आप और हमारी समझ के लिए है, हमको अदब अल्लाह ताला सिखाने के लिए कि देखो कुत्ते भी हैं तो अल्लाह के औलिया का ऐसा अदब करते हैं कि बैठने का अंदाज ही इतना जुदा हो जाता है कि दूसरे कुत्ते कुत्ता होने के बावजूद भी दूसरे कुत्तों से जुदा हो जाता है। हम इंसान होकर दूसरे इंसानों से और बेअदब अफराद से अपने आप को जुदा करके अदब वाले नहीं बनते कि देखो एक कुत्ता होकर तो कितने अदब में और कितनी प्यारी मुजालिसत में बैठा है, कितने बेहतरीन अंदाज में बैठा है कि अल्लाह ताला उसके बैठने के अंदाज में जो बदलाए ही उसके वसी अपने हाथों को अदब के साथ जमीन पर रखे हुए, सर को झुकाए हुए, पीछे के पैरों को मोड़ कर बैठा हुआ है,
किसलिए बैठा है इतने दर से, अल्लाह के बुजुर्ग है ये, अल्लाह ताला की जनाब से अता की गई बुजुर्गी वाले हैं ये हमारे दरमियान जो आए हुए हैं। दूसरे ये कुत्ता दूसरों का अदब तो ऐसा नहीं करता था, इनका अदब क्यों करता है? तो वो चलते फिरते ऐसे अफराद थे कि जिनका अदब नहीं करता था, तो उनके दिल अल्लाह की याद से गाफिल थे। तो वो कुत्ता भी समझ गया कि जो औलिया सालेहीन को अपने शहर से दरबदर कर रहे हैं उनकी पैरवी नहीं कर रहा है, कि वो अस्हाब का जो शहर छोड़ कर निकल रहे थे वो जाकर उनकी अदब में तो नहीं बैठा। अदब करा तो आकर औलिया इतराब का करा, क्यों? कि वो जानता है कि ऐसों का अदब करना है कि जिनके दिल अल्लाह की याद से मार हो, जिनके दिल अल्लाह ताला की याद से हमेशा लबरेज है, कि जिनको देखने से खुदा याद आता। कुत्ते को भी नहीं समझ है कि जिनके चेहरों में खुदा की याद है, तो वो आकर बैठा था। तो क्या हुआ, 300 सदिया जब अस्हाबे कहफ बेदार हुए तो आपस में एक दूसरे को, आप 300 सदियों के बाद अगर कोई उठे, 300 साल की हम 15 दिन अगर अपने जिस्म का ख्याल न रखें तो बाल बढ़ जाते हैं, नाखून बढ़ जाते हैं और चेहरे पर भी आसार पूरे वक्त की तब्दीली के अतबार से, ज़माने की तब्दीली के अतबार से सारे आसार नजर आते हैं। अस्हाबे कहफ जब उठे तो आपस में एक दूसरे को देखने के बाद कहने लगे, कम न देखना, अब कितनी देर सोए? तो आपस में एक दूसरे को देख कर कहने लगे, फिर आपस में पायू तो आपस में एक दूसरे के साथ सब मुशावरत करने के बाद कहने लगे, लबिथना यौमन अव मा बयौम, कि हम एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा सोए होंगे, इसीलिए तो हमें कुछ हमारे आसार भी नहीं बदले। तो अल्लाह ताला कहता है कि वो समझते हैं कि अस्हाबे कहफ को की नींद और उनके आसार जो उनके जिस्म को अल्लाह ताला ने सलामती दी उससे वो ये समझते हैं कि वो एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा सोए होंगे, लेकिन अल्लाह ताला क्या कहता है कि वो 300 साल बजदाद उती साहब और फिर उसके ऊपर 9 साल यानी कि 309 साल सोए रहे गाय। 309 साल की उनके ऊपर अल्लाह ताला ने नींद तारी की और क्या औलिया सालेहीन की करामत है कि फिर अल्लाह ताला ने उनको ऐसी उम्र दी कि 309 साल के बाद उठे तो नाखून जैसे के वैसे है, उनका खुलिया जैसे का वैसा है, न बाल बिखरे हुए हैं, न जिस्म का लिबास बोझिला हुआ है, ना जो सारे सामान लेकर चले हैं उसमें कोई फर्क आया है, जैसे की सलामत वैसे की सलामत के साथ उठे, इस तरीके के साथ सोए थे। बाहर आकर देखते हैं ये तो औलिया है ना, ठीक है चलो अल्लाह के अहलुल्लाह को जाने ये करामत दी, 309 साल वो सोते भी रहे तो अल्लाह ताला उन पर तब्दीली नहीं लाता, ये तो औलिया थे चलो तब्दीली नहीं आई। बाहर आकर देखा तो वो कुत्ता जो 309 साल पहले उनके पीछे आया था वो भी वैसी ही सलामती के साथ बाहर बैठा हुआ। 309 साल वो बारिश और धूप और सारे जमाने की तखय्युरात के जमाना और मौसम की तखय्युरात को उसके जिस्म पर से गुजर गए, धूप और सर्दी और सारे के सारा बारिश सब सारे के सारे तब्दीलियां उसके जिस्म से गुजर गए, फिर भी अस्हाबे कहफ हार में थे। ये कुत्ता तो घर में भी नहीं था, घर के बाहर बैठा था, फिर भी उसका जिस्म सलामत रहा। मालूम ये हुआ कि दो बातें हैं, ये एक औलिया सालेहीन चाहे कब्रों में हो या चाहे घर में हो, चाहे 300 साल सोते रहे या 118 साल सोते रहे, उनके जिस्म में तब्दीली नहीं आती, उनके जिस्म को तगय्युर नहीं आता, उनकी हयात में तगय्युर नहीं आता। अल्लाह ताला सिर्फ उनके ऊपर नींद को तारी करता है, वो फिर जब भी उठाए जाते हैं तो फिर सारी सलामती के साथ उठाए जाते हैं, जिस अंदाज जिस लिबास के साथ आराम करते हैं उससे बेहतर लिबास के साथ वो क़यामत के दिन जलवा फरोज होते हैं, या फिर जब उनको उनकी तबीयत मचलती है, जब वो चाहते हैं तो अपनी कब्रों से शर्म कर वो अपने अफराद से मिलने के लिए अपने चाहने वालों की से मिलने के लिए मुलाकात के लिए। तो ये कुरान ये बताता है कि 309 साल सोने के बाद एक गार में सो रहे थे, न खाना था न पानी था, अल्लाह ताला ने उनके उनको करवटों के की भी तब्दीली का ख्याल रखा कि एक करवट अगर सोएंगे तो फिर 309 साल के बाद उठेंगे तो फिर तकलीफ हो जाएगी, हम कुछ देर एक ही करवट पर सोकर उठते हैं तो फिर वजन की वजह से एक करवट में हमें तो एक हमारा पहलू तकलीफ ज्यादा हो जाता है, तो फिर तकलीफ होने लगती है, तो उसको तो
संभाल करने के लिए मन से जतन करने लगते, अल्लाह ताला ने अपने महबूब बंदों की नींद का एक ख्याल रखा कि छह महीने एक पहलू पर रहते तो छह महीने दूसरे पहलू पर रखते होते। अल्लाह ताला उनको उनके पहलू भी बदल रहा है। ये बात कहता कि हर छह महीने बाद उनकी उनके पहलू बदल गए, कभी सीधे पहलू के कभी बाएं खुलाए बाएं पहलू के आराम करते। तो एक ही पहलू के तबद्दुल के साथ फिर हदीस पाक में आया कि वो जो कुत्ता बाहर बैठकर उनकी वफादारी में बैठा हुआ था, वो कुत्ता भी जैसे ही अस्हाबे कहफ की करवट बदलती, ये कुत्ते की भी करवट को बदल जाएगी। ये कुत्ते की करवट कैसे बदल गई? अस्हाबे कहफ का तो रब था कि अल्लाह ने कहा वह बदला है ना कुलूम ही, हमने उन औलिया कहफ के दिलों से अपने अपनी बारगाह के अपनी दाद के ताल्लुक को कायम कर दिया था, तो वो इस उस सबब से वो जिंदा थे और उनकी करवटें होती थी। तो कुत्ते को किसने रब पैदा किया? बस उसकी मोहब्बत और वफादारी है खुद ब खुद उसका रब और सालहीन से ऐसे कायम किया कि जो नेमत ऊपर उतरती थी वही नेमत का सदका उस तक भी पहुँचता था। और वो असर ये होता था कि वो जो अनवार अल्लाह ताला उन पर नाज़िल करता था उसका पड़ता उस कुत्ते पर मेरा दीन भी वही है जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी का
یعنی کہتے ہیں. اس پر اللہ نے کہا کہ تم اسے معاف کر دو اور اس کی قبر سے ہٹ جاؤ اور اس پر سے آزاد کو دور کر کے نکل جاؤ. شیخ عبد القادر جیلانی کے مرید کا یہ واقعہ تو وفاداری اتنی ہے کہ جب قبر میں بھی پہنچ گئے تو نسبت اسی کی دیتا یاد کرتا. تو ایسے وفاداروں کی قبروں سے اللہ تعالیٰ آزاد کو دور کر دیتا اور اس میں رحمتوں کا نظور کرنا تھا. اللہ تعالیٰ نے زندہ زندہ مہاجر بکی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کی بخشش کروا دی. کس سبب سے؟ کہ صرف اس کا عقیدہ اپنے پیر کے ساتھ مضبوط تھا. وہ جو کہتے تھے میں بھی وہی کہتا. یہ تو کوئی شریعت نہیں تھی, یہ تو کوئی شریعت نہیں تھی. شریعت کا کیا معاملہ تھا کہ بتایا یہ جاتا کہ دین کیا ہے, رب کون ہے اور رسول کون ہے, تو بالکل ہی ابتدائی چیزیں. لیکن وہ اس کا اس کی شریعت اور اس کی ہر شے کا تعلق اپنے پیر کی وابستگی کے ساتھ تھا. تو اس کا تعلق جب اپنے پیر کے ساتھ ہو گیا تو وہ جب ہر شے کی نسبت اپنے پیر کے ذریعے سے دے کر یاد کرنے لگا. یہ عقیدہ جب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ بخشش کا کام فرماتا ہے اور اسی کی طرح بتا کے یہ ان آیات میں اشارہ فرما ہے. دیکھو اس کتے کو عقیدت میں کتنا مضبوط تھا, عقیدہ رکھا اور آ کر اپنے کھانے پینے کا